देखो आज जो हमारा चर्चा होगा, डिस्कशन है वो 4R पे है। किस पर? 4R। 4R देख के लगता है क्या है, कैसे है। तो 4R जो टीचिंग लर्निंग प्रोसेस है, शिक्षण अधिगम प्रक्रिया है, उसमें क्या कहते हैं, उसको प्रयोग किया जाता है 4R को। उसमें हम इसको क्या करते हैं, प्रयोग करते हैं कि अगर जो हम पढ़ाए हैं, जो उनको समझाए हैं, क्या उनको कहां तक आया है, कहां तक उनको नहीं आया है, ये पता होना चाहिए। 4R वो होता है। 4R के ही जरिए हमें समझ पाते हैं कि बच्चों ने कितना सीखा और उनको क्या जरूरत अभी बाकी है। 4R के अंतर्गत उससे हमको पता चल जाता है कि बच्चे की नीड क्या है, बच्चा क्यों नहीं सीख पा रहा है, क्या उसको और आवश्यकता है कि नहीं है, वॉट एवर। इस तरह से हम उसको पता कर सकते हैं 4R से, क्योंकि 4R का उद्देश्य ही है कि बच्चे में ज्ञान की इमारत खड़ी कर देना, ज्ञान को ज्ञान से जोड़ देना, ज्ञान को बाहरी वातावरण से जोड़ देना। ठीक है, वो होता है 4R। अगर हम बात करें 4R की, 4R अपने आप में ही, 4R दिखने में लगता है बस हम 4R है, लेकिन 4R का जो कॉन्सेप्ट है वो बहुत यूनिक है। और 4R में देखते हैं 4R कौन कौन से R आते हैं, उसके बारे में देखते हैं 4R क्या है। ठीक है, तो दरवाजा खुल जा सिम सिम का, ओपन। पहला हमारा क्या है, रिफरिंग, इसको रिफरिंग बोलते हैं। ठीक है, अलग अलग लोग कुछ थोड़ा प्रोनाउंसिएशन बोल लेते हैं। पहला हमारा क्या है, रिफरिंग। ये जो लेसन का, जो आपके टीचिंग प्रोसेस का जो स्टेप होता है 4R, जो हमारा पहला है, रिफरिंग के जरिए क्या करते हैं हम, बच्चों से कम्युनिकेट करते हैं, चर्चा करते हैं, बहस करते हैं, वाद विवाद करते हैं, तर्क वितर्क करते हैं। इसको बोलते हैं चर्चा करते हुए क्या करना, रिफरिंग करना। जैसे मैं आपको क्लास में आया, आपने उससे पूछा मैं जो कल पढ़ाया था आया, या जो मैं पढ़ा रहा हूं आपको आ रहा है कि नहीं आ रहा है कि नहीं? आ रहा है कि नहीं आ रहा है, किया ना? चर्चा के द्वारा ही पता करते हैं, चर्चा करके, डिस्कस करके, बहस कर करके, इस तरह से हम वाद विवाद, बातों ही बातों में हम वो चीज को प्रदान करने का प्रयास करते हैं। ठीक है, तो उसको हम कहते हैं रिफरिंग। समझ में आ रहा है यार, रिफरिंग क्या होता है? चर्चा थ्रो होता है। ठीक है, फिर आप कहता है रिमाइंडिंग। अगर हम चर्चा करते हुए हमने आपको जो बातें बताई, जो बातें हमें उस तरह से शेयर किए, वार्तालाप हुआ, उसमें पता चलेगा जब हम रिमाइंडिंग करेंगे कि मेरे भाई अभी तो मैंने बात बताई, काहे भूल जा रहे हो, बादाम खाओ। ठीक है, ताकि नहीं भूल पाओगे, है कि नहीं? याद दिलाते हैं, जिसे हम आपको कुछ चीज पूछते नहीं बता पाते, अभी गधे तो चीज नहीं बताया, मैंने परसों बताया था चीजें, अभी तो पढ़ाया चीजें, अभी कल ही तो बताया था, यहाँ पीपीटी में शो किया था पावर पॉइंट में। इस तरह हम बातें करते हैं ना, याद, रिमाइंडिंग, याद दिलाना। याद उसी चीज दिलाएंगे जो हमने पहले आपको बताया है ना, वही तो। अगर हमने कुछ पढ़ा लिया है और जो आपको बता लिया है, हम उसी बारे में याद दिलाएंगे कि और कुछ याद दिलाएंगे, उसी बारे में कहेंगे ना। आपको आ रहा है कि नहीं आ रहा है, क्यों नहीं आ रहा है, कहां से आप, भाई मैंने बता यार, बोले बड़े बुढ़क्कड़ हो आप, भूल जाते हो, आपको मैंने कल पढ़ाया था आप सभी को, फिर आप भूल जा रहे हो। रिमाइंडिंग, बताने के बाद दोबारा बताओ उनको, शायद उनको याद आ जाए, क्योंकि पहली बार में बताने में हो सकता है 2-4 ग्राम याद आ गया हो, है कि नहीं? अब उनको 1 किलो बताना है, शायद 2-4 ग्राम आ गया, कोई दोबारा हम बता देंगे, हो सकता है उसके बाद 20 ग्राम आ जाए, मतलब एग्जाम्पल, है कि नहीं? भाई थोड़ा उनको पता है, थोड़ा उनको नहीं याद हो रहा है, हम उनको रिमाइंड करके और उसमें इंप्रूवमेंट कर देंगे। अच्छा मैंने बताया तो याद नहीं, देखो ये बताया था बात, तो उनको क्या होगा, हाँ सर आपने बताया था। नॉलेज दिमाग क्लिक करता है ना, आपका दिमाग क्लिक करता है, कहाँ सर ने बताया था, उस चीज अब याद आ गया। बस थोड़ा अभी जैसे मान लो कोई अचानक आपसे कोई चीज पूछ ले और बोल जाए, कौन सी बात,
कौन सी बात आप पूछ रहे हैं, क्या मुझे कहे थे? जैसे ही मैंने थोड़ा हिंट दिया, ओ माय गॉड, मुझे याद आ गया आपने क्या बोला था, है कि नहीं? उसको रिमाइंडिंग होता है, याद दिलाना। वही तो बच्चों में होता है, पढ़ने पढ़ने यही होता है भाई। कोई चीज हमको नहीं पता, बस कोई हिंट पर हमको दे देता है, हाँ याद आ गया, वही चीज है कि नहीं? आप सभी के साथ होता है ऐसी घटनाएं भाई। आपके घर से कोई काम मिला है करने के लिए, आपको अब ढेर सारा दिन भर काम मिलता है, भूल जाओ कौन वाला काम कर रहे हैं, है कि नहीं? अरे भाई आप मार्केट जा रहे, मम्मी ने बोला धनिया मिर्चा मसाला पाउडर ये सब लेके आना, दो सब्जी भूल गए। कितना अकल का तू बेवकूफ है, मम्मी डांटती है। दो चीज छूट गया ना, मम्मी सब सामान लाया हूँ, इसमें पालक कहाँ है, मूली कहाँ, अरे मम्मी भूल गया। ऐसे करते हो ना, फिर अब याद आ गया, दोबारा उन्होंने बोला। अगर पास में दुकान है तो तुरंत जाकर फिर वापस लेके आओगे, दूर है तो कोई बच्चे लोग कल लेके आते हैं। अरे भाई पास में तो पूछ लोगे पढ़ लोगे, और दूर है चलो कोई मतलब कल पढ़ के आएंगे, यही तो होगा ना। समझ में नहीं आ रहा आप लोग, इसको बोलते हैं रिमाइंडिंग। अब समझ आने के बाद, वेरी गुड, समझ में आ गया, रेनफोर्समेंट दो उसको। अब दोबारा भूलना मत भाई। पुनर्बलन कब देंगे? जब वो हमें कुछ पॉजिटिव या निगेटिव रिस्पॉन्स देंगे तभी तो हम देंगे ना। या तो उसको डांटेंगे बेवकूफ कहीं गधा, रोज पढ़ा तो समझ नहीं आता है, या निगेटिव रिस्पॉन्स देंगे, या तो फिर वेरी गुड, ठीक है याद है, भूलना मत अगली बार। भूले बोला नहीं कर, याद रखा करो। जब कोई आपको, आपके टीचर है, आपको घर वाले कोई काम आपको दे, कुछ टास्क दे, उसको बोलते नहीं, याद रखो। रेनफोर्सिंग हो गया। अब यहाँ फोर्स मतलब नहीं उसकी जबरदस्ती, रेनफोर्समेंट करना, उसको पुनर्बलन करना, पृष्ठपोषण करना, तारीफ करना, वेरी गुड, देखो उसको याद है। क्लास में क्या होता है, हमने पूरी क्लास से पूछा, किसी एक बंदे ने कोई सवाल जवाब दे दिया, वाह वेरी गुड, इज द ब्रिलियंट स्टूडेंट, पढ़ने पढ़ाकू लाल है, नहीं बोल देते हैं भाई, क्योंकि सभी को तो टीचर ने सभी को पढ़ाया ना, और सब जाके यूट्यूब पे गाना सुन के भूल गए जो मैंने पढ़ाया। तो क्या करोगे, कॉलेज से जाते हैं जैसे रूम पहुंचोगे तुरंत मोबाइल बैग रखोगे, तुरंत कॉमेडी शो लगाओ, कपिल शर्मा शो लगाओगे, कहां से याद रहेगा पढ़ने वाला भाई? और कोई व्यक्ति है जो बोला नहीं सर क्या पढ़ाए, चलो इसको एक बार रिमाइंड कर देख लेते हैं, पढ़ लेते हैं, अब हम चर्चा कर लेते हैं, अच्छा सर डिस्कस किया था, ये चीज होता है यहाँ, है कि नहीं? तो ये चीजें को ध्यान रखना चाहिए। आपको उस चीज को हमें कि अगर कोई पढ़ाएगा उसको हमें एक बार रिकॉल कर लेना चाहिए, जिससे कि आप अगर क्लास में आओ तो आपकी प्रश्न का जवाब दे तो आपकी तारीफ होगा, आपको रेनफोर्समेंट मिलेगा, वेरी गुड शाबाश। तो उस दिन बच्चे का कॉलर क्या होगा, टाइट, आज हमने बताया क्लास में तुम्हारा यार रुतबा आ गया। बच्चे ही सोचते हैं, 9वीं 10वीं में देखो, 8वीं 12वीं में देखो, जब बच्चे पढ़ने वाले कोई एक चाहे लड़का चाहे कोई, मतलब रोज अगर टीचर पूछता है बता लेते ना, हम तो आइंस्टीन हो गए हैं। नहीं होता है, होता है ना, सब हो सकते हैं आइंस्टीन, पर बस आप जाने के बाद पढ़ने को सोचो, बस आइंस्टीन हो जाओगे। तो अगर वो बताने के बाद अगर वो काम को करता है, ध्यान रखता है हमारी बातों को, फिर भूलने का आदत कम कर लेता है, तो हम एक दिन रिमाइंड कर, 2 दिन रिमाइंड, 3 रिमाइंड करोगे तब जान जाएगा नहीं हमको पढ़ लेता हूँ, नहीं तो हमको रोज रिमाइंड करवाते डांटेंगे। आप पढ़ के जाओगे तो अच्छा परफॉर्मेंस करोगे, अच्छा बताओगे तो हम आपको क्या करेंगे, रेनफोर्समेंट देंगे। अगर तब भी नहीं आता है, फिर रीबिल्डिंग कर देंगे आपको, उन्हें बना देने के बाद नहीं चपेट नहीं मारेंगे। मतलब जो होता है कि फिर से उनको बताना, फिर से चीज बनाना। जैसे भाई आप मान लो कोई टीएलएम बना रहे हो, टीएलएम एग्जांपल लेता हूं किसका, यहाँ पर अब रेनफोर्समेंट हो गया, रेनफोर्सिंग तो रेनफोर्समेंट, ठीक है। अब हमारा क्या आया, रीबिल्डिंग, ठीक है। रीबिल्डिंग को हम इस तरह समझ सकते हैं, एक आकार ले लेता हूं, चलो ध्यान रखो, ठीक है। इसी में हम किसका एग्जांपल ले रहे हैं, रीबिल्डिंग का, ठीक है। यहाँ पे देखो, एक मिनट में कलर चेंज कर लेता हूँ, नहीं तो स्मार्ट नहीं दिखेगा वो, ठीक है। ठीक है। अब यहाँ पे चलो मैं एक आकार ले रहा हूं, ठीक है। किसका, कोई मतलब व्यक्ति का है, नहीं ऐसा नहीं है सभी, ठीक है। आकार है, अब बिगड़ जा रहा है ना, बिगड़ गया ना, अच्छा नहीं बना, कोई बात नहीं, हम इसको फिर क्या करेंगे, हटाओ, फिर से बनाएंगे, फिर तो बना रहे नहीं बना रहे, इस तरह आप एक बार पढ़ो गलती करोगे फिर दोबारा बनाओगे ना, 2 बार गलती 3 बार गलती होगा, बार बार थोड़ी गलती होगा। शुरू में गलतियां ज्यादा होती हैं, बाद में गलतियां कम होती है, पॉजिटिव ज्यादा आता है। फिर हम दोबारा प्रयास करेंगे, देखो अब शायद जो पहले गलती हुआ तो नहीं होगा,
एक कोई ओल्ड मैन का मैं आकार बना रहा हूं, ध्यान रखो, ठीक है। बन गया। पहले से तो बेटर बनाना, क्योंकि हमने प्रयास किया, एक बार गलत हो गया, दोबारा हमने बनाया, बन गया नहीं बन गया। उस तरह जब आपको पढ़ाया जाएगा, एक बार गलत बताओ, दो बार गलती बताओगे, उस तीसरी बार क्या हो जाएगा, आप फिर से बताने लगेंगे तो आप सही हो जाएगा। उसी बोलते फिर से बताना, दोहराना, रीबिल्डिंग होता है। एक बार बिगड़ गया, मैंने बनाया, दोबारा मैंने उससे कुछ इंप्रूवमेंट हुआ, तो क्या हुआ, हमने फिर से बता देना ऐसे इसको ऐसे बनाओ। तो एक टीचर को और स्टूडेंट दोनों की चीजें इंटरवल करके बदल के करना चाहिए, तब जाके हमारा 4R परफेक्ट होता है। और 4R बच्चों को पढ़ाने के लिए यूज किया जाता है, जो मैंने बताया इसीलिए यूज किया जाता है ताकि उनको नॉलेज में हमेशा परमानेंट में जब तक बताओ जब तक उनका नया नॉलेज पुराना ना हो जाए। मैंने पढ़ाया था इसके पहले क्लास में कि जो लास्ट स्टेज है, नया ज्ञान किसमें बदलता है, पुराने ज्ञान में। जब नया ज्ञान पुराना ज्ञान हो जाए तब तक प्रक्रिया करो, रेफरिंग, रिमाइंडिंग, रेनफोर्सिंग एंड रिबिल्डिंग करो। बच्चे को अंदर नया ज्ञान हमेशा पुराना हो जाएगा, क्योंकि आप एक बार बताओगे दोबारा नहीं बताओगे ना, तो नया नया रहेगा। तो एक बार बताओ, दो बार बताओ, तीन बार बताओ, जब तक उसको आए ना, जब तक वो पुराना ना हो जाए। अब ऐसा थोड़ी कि हाँ हम एक बार ब्लेजर पहन लिया, दोबारा थोड़ी कि मेरे भैया की शादी पहन जाएंगे, रख दो अटैची सूटकेस में, नहीं, रोज को उसको पहने तो पुराना ना हो जाए, रोज पहनो उसको। उस तरह ज्ञान है, आप जितना प्रयोग करो, जितना पढ़ोगे, जितना यूज करो, उतना क्या होगा, वो उसमें हमेशा मच जाएगा, आपके दिमाग में आ जाएगा। मतलब प्रैक्टिस, इसीलिए कहा जाता है प्रैक्टिस मेक्स अ परफेक्ट मैन। जो अभ्यास होता है वह व्यक्ति को पूर्ण करता है कि नहीं। कोई बात नहीं, इतना अच्छा इमेज नहीं बना, इसको मैं क्या करता हूँ, रिमूव कर देता हूँ। मतलब मेरा ख्याल आप समझ गए होंगे, समझ पाए नहीं समझ पाए आप लोग। ये होता है 4R। और आपसे मैं फिर पूछूंगा, अगर आप दोबारा गलत में बताना, नहीं तो फिर बोलोगे सर आपने बोला रिबिल्डिंग करना है। मैं एक बार शुरू से फिर बता देता हूँ, रिकैप कर देता हूँ। रिकैपिटुलेशन आप लोग लेसन में करते हो, हम लेक्चर में करने लगे, ठीक है। हमारा पहला क्या है, रिफरिंग, मतलब चर्चा करना, डिस्कशन करना। हमने पढ़ाया तो ठीक है, अरे भाई आप कुछ आया कि नहीं आया, उसके बारे में चर्चा कर लेंगे, है कि नहीं। अगर जैसे डाउट होगा, चर्चा होगा, आपका डाउट क्यों क्लियर हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा, हो जाएगा भाई। देन फिर आएगा रिमाइंडिंग। अगर आपसे मैंने पूछा, चर्चा किया और आपको कुछ गलत हो जा रहा है, कुछ नहीं आ पा रहा है, तो हमने क्या किया, आपको फिर रिमाइंड कर दिया, है कि नहीं। आपको याद दिलाया, आपको पता नहीं मैंने उस स्लाइड में से पढ़ाया था, आपको याद जो मैंने एग्जांपल दिया था उसका एग्जांपल दिया था। तो मतलब इस तरीके से आपको हम क्या करूंगा, रिमाइंड दिलाऊंगा, याद दिलाऊंगा, है कि नहीं। जब याद दिलाऊंगा तो अच्छा आ जाएगा, अच्छा हाँ ये बताया, तो आपने बताओगे, मैं बोलूंगा शाबाश वेरी गुड, कुछ तो कहूंगा ना, वेरी गुड शाबाश बहुत अच्छा प्रयास किया, बहुत गुड एफर्ट, ऐसे करूंगा तारीफ थोड़ा सा दो चार शब्दों से अब करूंगा। अगर मान लो तारीफ करने के बाद अब फिर हम कुछ पढ़ाने नहीं आ रहा, तो उसको बोलेगा कोई बात, मैं आपको फिर से बता रहा हूँ। हाँ वो ये हो सकता है हम पहले बार आपको विस्तार में बताए थे, दूसरी बार जब रीबिल्डिंग करेंगे, फिर से बताने का प्रयास करेंगे, तो हम थोड़े शब्दों को बता दें, मतलब मीनिंग कॉन्सेप्ट आपको दे दें, खाली चीज हमने आपको बताया था। मैंने आपको एग्जांपल दिया था कि जब पहली बार कोई आप काम देता है बहुत लंबे चौड़े प्रोसेस में काम देता है, दूसरी बार कैसे बताता है, बस थोड़ा सा हिंट दे देता है, हाँ अच्छा याद आ गया, करते हो ना। मैंने एग्जांपल दिया आपको ना, जब मम्मी ने पूरा सामग्री मंगाया, उस समय पूरा पैकेज बताया कितना सामान लाना है। दूसरी बार क्या बोला, बस दो ही नाम लिया कि आपने पालक और आलू भूल गए हो, दो ही बात बोला, फिर थोड़ी गिनाया सारी सब्जियों का नाम। मतलब उन्होंने फिर से बताया, अब क्या थोड़े में ज्यादा बताया, ये हो सकता है, लेकिन अब फिर से बताना पड़े। जैसे मैंने आपको यहाँ आकार स्ट्रक्चर बना के दिखाया, हमने पहली बार बनाया तो लगता है इसको डेंगू का शिकार हो गया था व्यक्ति, दूसरी बार लगता है कोविड-19 का हुआ है, पर फिर भी ठीक है, तीसरा आकार बनाया। तो मतलब मेरा कहने का कि अगर हम बच्चों को पढ़ाते हैं, पढ़ाने के बाद जब हम टीचिंग प्रोसेस करते हैं, तो हमें फर्स्ट ऑफ ऑल उसके बाद हमें क्या करना चाहिए, चर्चा करना चाहिए। अगर चर्चा करने में कोई चीज छूट जा नहीं बता पा रहे, फिर हमको रिमाइंडर, फिर उसको याद दिलाना है, ठीक है। उसके बाद वो बताते हैं तो उनको रेनफोर्समेंट करना है, ठीक है। और फिर अगर उनको और कुछ और हमको बताना है या फिर हमें उसी चीज में इंप्लीमेंट करना है, हमें उनको फिर से उनको बताना चाहिए, है कि नहीं। उनको फिर से सिखाना चाहिए, फिर से उनको और दोहराना चाहिए, इसको बोलते हैं दोहराना चाहिए भाई। ये होता है 4R। आई होप आप समझ रहे होंगे मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, मैं आपको बताना क्या चाह रहा हूँ, बताया क्या मैं आपको, आया कि नहीं आया भाई। ऑनलाइन जुड़ने वाले सभी समझ में आया कि नहीं आया भाई। यस माइक सर ऑन समझ करके आ गया। बोलो,
ओके ठीक, गुड। तो आज का हमारा सेशन 4R था। फिर नेक्स्ट सेशन आगे हम बताएंगे जो आपके सिलेबस में होगा, ठीक है। तब तक सभी को बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत। बाय बाय सर, जय हिंद, गुड नाइट सर।